बारिश ऐसे ही चलती रही ना तो भी बहन राखी बांधने आएगी। 3 दिन से लगातार पानी आ रहे थे और राखी भी माता पर सोचा था बाजार जाऊंगी, राखी और मिठाई लेके आऊंगी, लेकिन बारिश ने ऐसे रोक रखा है जैसे दुकानदार ने मेरे ऊपर उधार लिख रखा हो। पर कोई बात कोई ना, राखी सम्मान से ही ना भाई बहन का प्यार से भी निभाई जाओगी। आज बारिश रोक रही है तो क्या हुआ, कल मौसम साफ होगा और हम भी बाहर निकलेंगे। बस आप लोग हिम्मत मत हारना, मुश्किल कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, रास्ता जरूर निकलता है। और हाँ, बारिश ऐसे ही चलती रही ना तो भी बहन राखी बांधने आएगी।